प्रयागराज से लगभग 100 किलोमीटर दूर स्थित है ये 4 वाटरफॉल, जो कि आपको इस बार की गर्मियों में भरपूर आनंद देने वाले। क्या ऊंचे ऊंचे पर्वतों के साए हैं, चल के यूं मचल के रंग बदल के हमसे मिलने आए हैं। खुशबू है पहाड़ों की, मस्ती है नजारों की, सबके दिल पे छाया है नशा।